Assalamu alaikum dear students, I'm your online teacher of grade 2 and is going to teach you science through these online classes. I hope that you guys are doing well at your homes and are safe and sound, and may Allah Pak protect all of us. Today it's our lecture number 17, and based on the exercise of unit number 4, life cycle, and the page number is 19. Before we start exercise, let me revise you some main concepts from the topic, this chapter. Life cycle. A cycle is something that happens over and over again. Cycle उस चीज़ को कहते हैं जो काम बार बार repetition में होता है. Like all animals have life cycle. और इसी तरह से हर एनिमल का लाइफ साइकिल होता है. बिकॉज विद द हेल्प ऑफ द लाइफ साइकिल एनिमल्स मेक देयर कॉपीज बाय हैविंग देयर बेबीज. और जब तक लाइफ साइकिल नहीं होगा तो किसी भी एनिमल के बेबीज़ नहीं होंगे, और इसी तरह से जब वो बूढ़े होकर ख़त्म होते जाएंगे तो उनकी जो क्रिएचर है वो ही ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि उनके बेबीज़ तो होंगे नहीं, तो उन जैसी दूसरी कॉपीज़ हमारे पास कहाँ से आएंगी, दूसरे एनिमल्स उन जैसे कैसे होंगे. एंड इन दिस चैप्टर वी हैव बेसिकली डिस्कस द लाइफ साइकिल ऑफ फ्रॉग, फिश एंड कैटरपिलर. And now we are going to revise the life cycle of frog. Frog's life cycle has basically 6 stages. The first stage is egg. The second stage is when the tadpole grows inside the egg. Third stage is when the tadpole comes out of the egg. First stage hai uske eggs. सेकेंड स्टेज है जब टैडपोल उस एग में ग्रो करता है. थर्ड स्टेज है जब टैडपोल उस एग से बाहर आता है. फोर्थ स्टेज इज़ व्हेन द बैक लेग्स ऑफ द टैडपोल ग्रोस. जब टैडपोल की बैक लेग्स ग्रो करती हैं वो उसकी फोर्थ स्टेज है लाइफ साइकिल की. And with the passage of time, when the front legs and the jaw of the tadpole grow, this is the fifth stage. And the last stage is when the tadpole becomes an adult frog. This is the final stage of a frog's life cycle. And do you know how frogs breathe? Frogs breathe with the help of their lungs, and tadpoles breathe with the help of their gills. And do you know, frog is the creature which can live on land as well as in water. It has 4 legs, and basically these are called limbs. It eats flies. Okay, now we are going to do the exercise, the question number 1 of page number 19. Look at question number 1. Fill in the blanks. Frogs and fish are similar because both lay dash in water. आपको पता है कि फ़िश की तरह फ्रॉग भी जो है पानी में जाकर एग्स देते हैं. सो वी कैन राइट फ्रॉग्स एंड फिश आर सिमिलर. इनकी ये आदत एक जैसी है, ये क्वालिटी इन दोनों में सेम है, दैट दे ले एग्स इन वाटर. सो वी विल राइट एग्स. पार्ट बी. Fish eggs first develop into dash before turning into fish. जो fish के eggs हैं वो fish बनने से पहले किस में convert होते हैं? Definitely एक baby fish की stage होती है, उसको क्या कहते हैं हम? Fry. What is the baby fish stage called? Fry. So fish eggs first develop into fry before turning into a fish.
Part C. Frog eggs first develop into dash. फ्रॉग के जो एग्स हैं वो सबसे पहले क्या बनते हैं? यस, टैडपोल. फ्रॉग्स एग फर्स्ट डिवेलप इनटू द टैडपोल्स. लुक एट क्वेश्चन नंबर टू. लुक एट द पिक्चर एंड कंप्लीट द फैक्ट फाइल अबाउट फ्रॉग्स बिलो. यहाँ पर हमें एक फैक्ट फाइल मतलब उससे रेलेवेंट क्वेश्चन आंसर्स या ब्लैंक्स दी गई हैं जो कि फ्रॉग के बारे में हैं, यूजिंग द करेक्ट वर्ड्स एंड फ्रेजेस फ्रॉम द ब्रैकेट्स. हमने ब्रैकेट्स में से अपनी जनरल नॉलेज के हिसाब से उसको फिलअप करना है. फर्स्ट वन, अ फ्रॉग लिव्स इन. फ्रॉग कहाँ रहते हैं? एयर, वाटर, लैंड और लैंड एंड वाटर. सो अ फ्रॉग कैन लिव ऑन लैंड एंड वाटर. फ्रॉग्स जो हैं वो ज़मीन पर भी रह सकते हैं और पानी में भी रह सकते हैं. इट हैज़ डैश लिम्स. Limbs means legs. How many legs a frog has? Yes, a frog has four limbs. Number three, its skin is dash. Frog ki skin kis tarah ki hoti hai? Dry and scaly. Scaly means with lots of scales. What are scales? Thin flat plates are called scale. Skin पे जो flat सी अजीब अजीब सी plates बनी हुई होती हैं पतली पतली, उनको कहा जाता है plates या scales. Dry and scaly, bumpy and wet. Bumpy means uneven, जो एक जैसी ना हो. तो हमें ये पता है कि फ्रॉग की स्किन वेट नहीं होती, फ्रॉग की स्किन होती है ड्राई एंड स्केली. नेक्स्ट, इट डैश अ नेक. टेल मी, डज अ फ्रॉग हैज अ नेक? क्या फ्रॉग की नेक होती है? नो, इट डज नॉट हैव अ नेक. फ्रॉग की कोई नेक नहीं होती. नेक्स्ट, इट ईट्स डैश फ्लाइज और ग्रास. फ्रॉग क्या खाते हैं? फ्लाइज मीन्स मक्खी या ग्रास. फ्रॉग्स क्या खाते हैं? यस, फ्रॉग्स ईट्स फ्लाइज. इट डू नॉट ईट ग्रास, इट ईट्स फ्लाइज. नंबर द नेक्स्ट वन, इट डैश, इसकी साउंड क्या होती है? अ फ्रॉग जो है वो आवाज़ें निकालता है, तो उसकी आवाज़ किस तरह की होती है? हिसेस, क्रॉक्स या स्क्रीचेस. सो द वॉइस ऑफ द फ्रॉग इज क्रॉक्स. द लास्ट वन, baby frogs are called dash. baby frogs को हम क्या कहते हैं? जो frogs के babies पानी में swim करते हैं उनको क्या कहा जाता है? chrysalis या tadpoles. so the baby frogs are called tadpoles. here is the end of the exercise. complete it at home. revise the chapter. Take care of yourself. Thank you so much. Allah Hafiz.